بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear students previous lecture جو ہم نے پینٹنگ اینڈ کنونسنگ کا اس کا جنرل انٹروڈکشن دیا ہم نے اس کا ہم نے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ جو ہے وہ انٹروڈکشن دیا اور اس کا جو ہے ہم نے سبجیکٹ ایک پارٹ پینٹنگ کے لحاظ سے ہم نے ایک انٹروڈکشن دیا اس کے بعد کچھ ہنٹس جو ہم نے یہاں وائٹ بورڈ پہ آپ کے سامنے مینشن کیے ان کو مختلف انداز سے میں نے اس کو ایلیویٹ کیا تو آج ہم جہاں سے چیز ہم نے چھوڑی تھی ہم پریڈنگ میں پرینٹ دیکھ رہے تھے ہم جو آپ کی پریویس لیکچر جو ہے وہ میرا سنیں گے تو پھر آپ کو اس کی کنٹینیوٹی میں چونکہ یہ لیکچر ہے تو تب آپ کو اس کی سمجھ آئے گی اگر پریویس لیکچر آپ نے چھوڑا ہوا ہے تو آپ کو اس کی سمجھ جو ہے وہ اس طرح نہیں آئے گی اس لیے آپ نے جو پریویس لیکچر ہے وہ انٹروڈکشن تھا سبجیکٹ سے بھی اور اس پارٹ سے بھی اور جنرل انٹروڈکشن بھی تھا تو اس کو آپ سنیے گا تو اس کے بعد جو ہے اس کی کنٹینیوٹی کے اندر یہ لیکچر آپ کا جو ڈلیور کروا ہو پریویس لیکچر کے اندر ہم نے جو پرینٹ کے مختلف کمپوننٹ ہیں مختلف پارٹس ہیں وہ ہم نے جہاں لکھے وہ میں ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو کوئی اس حوالے سے امبیگوٹی باقی نہ رہے کہ ایک پلانٹ جب ہم ڈرافٹ کرتے ہیں ریڈنگ میں تو ہم کن کمپوننٹس کو آپ جو ہم جو خیال رکھتے ہیں جو مینشن کرنے جو ضروری ہیں میں نے پریویس لیکچر کے اندر آپ کے ساتھ ایک بات اور یہ شیئر کی تھی کہ آپ کا یہ جو ریڈنگ ہے اس کو جو لا ریلیٹ کرتا ہے وہ آرڈر سکس آف سی پی سی 1908 ہے اور پھر آرڈر سیون ہے جو پرینٹ سے پرٹیکولرلی ڈیل کرتا ہے اور پھر آرڈر ایٹ ہے آف سی پی سی 1908 جو پرٹیکولرلی ریٹن اسٹیٹمنٹ سے ڈیل کرتا ہے تو ہم جنرل گائڈ لائن جو ہے وہ ہم جنرل گائڈ لائن آف ریڈنگ یہ لکھیں یہ ہمارا سبجیکٹ کا جو ہے وہ سب سے پہلے حصہ ہوگا اگر یہ سمجھیں گے ہم تو ہم جو ہے وہ پلانٹ کو ڈرافٹ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے یا ریٹن اسٹیٹمنٹ کو ڈرافٹ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے جیسے کہ آپ کو پتا ہے پریویس میں نے بتایا تھا کہ پریڈنگ کو ڈیفائن کرتا ہے آرڈر سکس رول ون آرڈر سکس رول ون یہ آپ کو ڈیل کرتا ہے پریڈنگ کی ڈیفینیشن سے کہ پریڈنگ انکلوڈ پلین اینڈ ریٹن اسٹیٹمنٹ پلین کو اردو میں دعویٰ کہتے ہیں یہ میں اس لیے بھی لکھا ہوں کہ کچھ لوگ اردو میڈیم سے ان کا تعلق ہے اور اس لیے بھی لکھا ہوں کہ چونکہ جو ان کا انگلش میڈیم سے بھی تعلق ہے ان کو بھی اردو میں یہ جو ہے وہ یہ کوشچن اٹینڈ کرنا ہوتا ہے کوشچن مینڈیٹری ہے یونیورسٹی کی پالیسی کے مطابق اسی طریقے سے جب آپ پریکٹیکل لائف کے اندر جاتے ہیں آپ وکیل بنتے ہیں تو اس وقت بھی بعض جب دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ڈرافٹنگ اردو میں ہوئی ہوتی ہے یا آپ کو اردو میں کرنی پڑتی ہے اور بعض دفعہ انگلش میں ہوئی ہوتی ہے یا آپ کو انگلش میں کرنی پڑتی ہے تو اس لیے اس کی جو بیسک ٹرمز ہیں جو ورڈز اس کے اندر مین مین استعمال ہوتے ہیں ان کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اردو میں کیا ہے اور انگریزی میں کیا ہے تاکہ آپ اردو میں بھی اس کو ڈرافٹ کر سکیں اور انگریزی میں بھی اس کو ڈرافٹ کر سکیں تو یہ ریٹن اسٹیٹمنٹ جو ہے اس سے مراد ہے جواب دعویٰ جواب دعویٰ یعنی یہ دعویٰ اور یہ جواب دعویٰ اب ہمیں ان میں سے میں نے جنرلی یہ آپ کو آرڈر سکس رول ون کے تحت یہ جنرلی آپ کو بتایا کہ پریڈنگ انکلوڈ پلین اینڈ ریٹن اسٹیٹمنٹ یہ ہے اس کی جو ڈیفینیشن ہے آرڈر آرڈر سکس رول ون کے اندر مینشن ہے اب اس کے اندر سے ہم ایک چیز جو ہے وہ اٹھائیں گے وہ ہے ہماری پرینٹ یہ پرینٹ جو ہے وہ ہم آج ڈسکس کریں گے اس کو ہم نے پریویس لیکچر کے اندر سرسری جائزہ اس کا لیا تھا چونکہ پریویس لیکچر ہمارا جو جنرل انٹروڈکشن اور سبجیکٹ انٹروڈکشن اور اس پارٹ پلیٹنگ کے انٹروڈکشن سے ریلیٹڈ ہو کر ہمارا سلام ہو گیا تھا تو آج ہم اس کو انشاءاللہ ان ڈیٹیل ڈسکس کریں گے سب سے پہلے پرینٹ ڈسکس کریں گے اور پھر اگر ہمارے پاس وقت بچتا ہے تو ہم اس میں ریٹن اسٹیٹمنٹ کو بھی ڈسکس کریں گے تو پرینٹ کے حوالے سے ہم جنرل گائڈ لائن جو ہم ڈسکس کریں گے کہ پرینٹ کے کمپوننٹ کیا ہوتے ہیں کمپوننٹ پرینٹ کمپوننٹ کمپوننٹ
इसके हिस्से कौन से हैं, ये मैं अभी जब आपके सामने मेंशन करूंगा। ये जो मैंने लिखा अभी तक, ये आप नोट कर लें और इसको मैं अभी मिटा देता हूं। तो ऊपर ये हमारा जनरल गाइडलाइंस में लिखा देगा, ताकि आपको ये पता चले कि हम ट्रेडिंग से रिलेटेड जो है वो गाइडलाइन वो डिस्कस कर रहे हैं। पहले दाव, इसके अंदर क्या क्या चीजें आपको मेंशन करनी होती हैं। नंबर वन, नेम ऑफ द कोड, ये जो चीजें मैं प्रीवियस लेक्चर के अंदर एलिमेंट कर चुका हूं, उनकी ज्यादा तफसील में इसको नहीं जाऊंगा, लेकिन सरसरी में आपको रिव्यू दे रहा हूं ताकि आपके जहन में रह जाए। नेम ऑफ द कोड सबसे टॉप पे आपने जब आप ड्राफ्टिंग करेंगे तो पेज में सबसे टॉप पे, अगर आप इंग्लिश में हैं तो लेफ्ट साइड पे और से शुरू करेंगे, और उर्दू में है तो बाद वाला जनाब, अगर कश्मीर में आप कर रहे हैं तो वहाँ कोर्ट नंबर के हिसाब से है कि कोर्ट नंबर वन, कोर्ट नंबर टू किसी भी डिस्ट्रिक्ट में है, तो अगर पंजाब में आप कर रहे हैं तो या एडमिनिस्ट्रेटिवली उन्हें सीनियर सिविल जज को जो है एड्रेस करना होता है, और ये सीनियर सिविल जज होता है जिसने जो फाइल असाइन करनी होती है डिफरेंट सिविल जजेस को। तो ये जो है वो इलाके के हिसाब से मुमकिन है कि पी के अंदर इसकी रूटीन थोड़ी मुख्तलिफ हो, सीनियर में और हो, लेकिन ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जो बहुत ज़्यादा इस पर करने वाली हो, जिस भी इलाके में आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो वो ये बात समझ आ जाती है कि ऊपर आपने एड्रेस कैसे करना है, लेकिन ये बात आपने जहन में रखनी है कि सबसे टॉप पे आपने नेम ऑफ द कोड उस एरिया की जो भी प्रैक्टिस होगी उसके मुताबिक आपने सबसे टॉप पे मेंशन कर देना है। नंबर टू पे आपने लिखना है नेम ऑफ द ऑफ प्लेंटिफ आर प्लेंटिफ, यानी आर मदई या मदयान, अगर ये क्या तो मदई, अगर ज्यादा है तो मदयान, विथ फुल डिस्क्रिप्शन, उसके बाद इस तरह वर्सेस आप डालेंगे। मदई का मतलब इसका प्लेंटिफ का क्या मतलब है, मदई, वर्सेस का मतलब है बनाम, कि आप किसके खिलाफ दावा दायर कर रहे हैं, तो फिर उसको आप लिखेंगे नेम ऑफ डिफेंडेंट विद फुल डिस्क्रिप्शन। ये फुल डिस्क्रिप्शन से क्या मुराद है, फुल डिस्क्रिप्शन से मुराद है कि आपने, मैं स्टूडेंट्स का मैसेज बताता रहता हूं कि आपको याद रखने के लिए कि अगर आप उस बंदे को खत लिखें तो वो उसको पहुंच जाए, बस ये आसान सी ये याद आने के लिए, याद रखने के लिए फार्मूला ये है कि अगर आप प्लेंटिफ को खत लिखें उसका एड्रेस इस तरीके से लिखना है कि अगर आप उसको खत लिखें तो उसको पहुंच जाए, इस तरह डिफेंडेंट को भी कि अगर आप उसको खत लिखें तो उसको पहुंच जाए। तो खत आप लिखते हैं तो क्या करते हैं, आप उसका नाम लिखते हैं, उसके पेरेंट नेम लिखते हैं, कास्ट, रेजिडेंस, इलाका, गांव, विलेज, घर नंबर, गली नंबर, जो कुछ भी हो वो पूरा कंप्लीट तहसील एंड डिस्ट्रिक्ट के साथ आप मेंशन करते हैं। इसी तरीके से एक चीज और, ये डिफेंडेंट से मुराद मुद्दला है, यानी जिसके खिलाफ आप दावा दायर कर रहे हैं। एक चीज और बहुत जरूरी मैं समझता हूं कि अगर प्लेंटिफ एक है तो आपने उसको एक ही दायरा, फिर तो एक नंबर देने की जरूरत नहीं है, अगर ज्यादा है तो सीरियल आपने उनको नंबरिंग करनी है, एक दो तीन चार करके वो करने हैं जितने भी प्लेंटिफ होंगे। इस तरीके से डिफेंडेंट अगर एक है तो फिर तो एक ही है, और अगर ज्यादा है तो उनको भी सीरीज वाइज आपने नंबरिंग करनी है, एक दो तीन चार। तो इसके बाद आपने जो अगला रखना है वो नेचर ऑफ दी, नंबर फोर पे नेचर ऑफ दी ऑफ सूट, इसको आपने अंडरलाइन करना होगा। एक बात और कि जो नेम ऑफ दी कोड है ये भी आपने कैपिटल लेटर में लिखना है, ये जो नेम ऑफ दी पार्टी है ये आपका फर्स्ट वर्ड जो ग्रामेटिकली जिस तरीके से होता है फर्स्ट वर्ड आपने कैपिटल कैपिटल डालना होता है, बाकी जो रूटीन है ग्रामर के मुताबिक डिफेंडेंट के बारे से भी है। ये जो नेचर ऑफ द सूट है ये आपने कोशिश करनी है कि इसके जो वर्ड है वो कैपिटल डालेंगे। अब नेचर ऑफ सूट से मुराद क्या है कि आपका दावा क्या है, आपका दावा सूट फॉर डिक्लेरेशन है, सूट फॉर मेंटेनेंस है, सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस है, सूट फॉर रिकवरी ऑफ पोजीशन है, रिकवरी ऑफ मनी है, तो रिकवरी ऑफ डाबर आर्टिकल, डाबी आर्टिकल है, डाबर अमाउंट है,
कंसीडरेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट है, डिसीजन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, व्हाटसोएवर इज, ये आगे चलकर ये सारे जितने भी दावाजात हैं, जितने भी मुमकिन प्लान हमारी प्रैक्टिस के अंदर जो होते हैं, हमारी सिविल कोर्ट के अंदर, हमारी फैमिली कोर्ट के अंदर या रेड पेपर के अंदर, वो सारे में यहाँ मेंशन कर दूंगा। और एक बात और आपके जहन में मैं आपके साथ शेयर करता जाऊं कि जो दावा आप ड्राफ्ट करेंगे, या कि जब तक इसकी मैं मजीद तफसील के साथ आपको ये बात बताऊंगा कि जो दावा आप ड्राफ्ट करेंगे, मिसाल के तौर पर आप डिक्लेरेशन का दावा ड्राफ्ट करने जा रहे हैं, आप डिक्लेरेशन कोर्ट से बात करें, आपके जो नेचर ऑफ द सूट है वो क्या है, डिक्लेरेशन, कि आप सूट फॉर डिक्लेरेशन। अब डिक्लेरेशन आपको पता है कि सेक्शन 42 ऑफ स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के अंदर उसके जो है वो एलिमेंट्स बताए गए हैं कि डिक्लेरेशन आपका मुआवजा सकते हैं। जब आपका एक लीगल कैरेक्टर हो, लीगल आपका एक पोजिशन हो, उसको कोई जब वो डिनाई करे या इंटरेस्टिंग को डिनाई हो, ठीक है, नहीं आप एक लीगल कैरेक्टर हो और उसको कोई डिनाई करे या डिनाई करने में इंटरेस्टेड हो, तो आप कोर्ट से डिक्लेरेशन मांगते हैं। मिसाल के तौर पर आपके मन में से कोई बंदा है, बुजुर्ग फौत हो गए, तो हम उनके जो लीगल हेयर्स हैं, उनके बेटिया बेटे हैं, उनकी बेवा है, तो ये कोर्ट से आपको डिक्लेयर करवाना पड़ता है कि हाँ ये हम डिक्लेयर करार दें, अदालत फॉर्मली इन स्टेट की स्टेम से अदालत आपको करार देती है कि ये लोग उसके वारिस हैं, तो ये डिक्लेरेशन का दावा होगा। नाम की दुरुस्ती का मामला है, डेट ऑफ बर्थ आगे या पीछे है उस पर मामला है, किसी राइट टाइटल के डिक्लेरेशन का मामला है, किसी कैरेक्टर के डिक्लेरेशन का मामला है, तो आप जो नेचर आपका होगा वो डिक्लेरेशन मांगेंगे। मैं कहना ये चाहता हूँ कि जब आप डिक्लेरेशन का दावा दायर करेंगे तो सेक्शन 42 आपके जहन में होना चाहिए, सेक्शन 42 के एसेंशियल्स आपके जहन में होने चाहिए, सेक्शन 42 की रिक्वायरमेंट्स आपके जहन में चाहिए, उसके एलिमेंट्स आपके जहन में होने चाहिए, यानी जो भी दावा आप दायर करेंगे उसका जो सब्सटेंटिव लॉ होगा, उसके जो बेसिक एलिमेंट्स होंगे वो आपके जहन में होने चाहिए। अगर वो आपके जहन में नहीं होंगे तो आप दावे में कुछ भी ड्राफ्ट नहीं कर सकते, ठीक है, वो फिर आप कहानी लिखेंगे जिस तरीके से एक राजनीतिक कहानी लिखता है, तो फिर एक वकील में या एक ऑर्डिनरी जो आम शहरी है उसके और उसके लिखने में प्रोफेशनली ये फर्क होना चाहिए कि आपको इस बात, वो आपका अप्रोच भी इसलिए करता है, वो आपको फीस भी इसी चीज की देता है, वो आपको सबसे गेज इसलिए करता है कि आपका उसमें फर्क है। देखिए ना, अगर आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर ने को भी पता नहीं है कि आपको ऑपरेशन कैसे करना है या आपको ट्रीटमेंट कैसे करनी है, आपको चेक कैसे करना है, वो भी इसी तरीके से आपको हाथ लगा के चेकअप कीजिए, उसको बुखार है, फिर आपको उसमें फर्क नहीं है। तो एक प्रोफेशनल और एक ऑर्डिनरी पर्सन के अंदर यही फर्क होता है कि उसको उस चीज का पता होता है। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि जो नेचर ऑफ सूट जितने भी आएंगे, चाहे आप इस तरीके से मिसाल के तौर पर कैंसिलेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट का दावा स्पेसिफिकली सेक्शन 31 से ऑनवर्ड है उसमें देख लीजिएगा, उसके एलिमेंट्स आपके जहन में, आप इसी तरीके से एक रेक्टिफिकेशन करवा जाते हैं सेक्शन 31 है उसके एलिमेंट आपके जहन में, आप सूट फॉर परमानेंट इलेक्शन करना चाहते हैं तो सेक्शन 54 ऑफ स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट आपके जहन में होना चाहिए, आप जो फैमिली कोर्ट के अंदर मेंटेनेंस का दावा दायर करना चाहते हैं, डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज का दावा दायर करना चाहते हैं, रिकवरी ऑफ मनी या डाउरी आर्टिकल का दावा दायर करना है, रिकवरी ऑफ डाउर अमाउंट का दावा दायर करना है, रेस्टिट्यूशन ऑफ द कंजुगल राइट्स का दावा दायर करना चाहते हैं, तो वो रिलीवेंट लॉ आपके जहन में होना चाहिए। इतनी लंबी बात करने का मकसद ये था कि जब तक वो लॉ बुनियादी आपके जहन में नहीं होगा तो आप दावा ड्राफ्ट नहीं कर सकेंगे। या तो आप सिर्फ गाइडलाइन पढ़ रहे हैं कि आपने जो लॉ आपने पढ़ा है इस डिग्री के अंदर पार्ट 1 में, 2 में, 3 में, तो उसको अब आपने पेपर पर उतार कर प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर उसका जो फ्रूट है वो कैसे हासिल करना है, या तो आप सिर्फ इतने बात पढ़ रहे हैं, लॉ तो आप पीछे पढ़ चुके हैं बेसिकली, तो वो सारा आपने इसमें जहन में रखना है। नेचर ऑफ द सूट के बाद चौथा पांचवा मरला है आपका है रेस्पेक्टफुली शोथ, ये आप इसको अगर अंग्रेजी में करें तो रिस्पेक्टफुली शोथ का वर्ड लिखते हैं और अगर आप उर्दू में करें तो जनाबे आली, ये बेसिकली एक तजीमी लफ्ज है कि जिसमें आप कोर्ट को मुखातब करते हैं, यानी आपने पहले कोर्ट का लिखा नाम बाद आला जनाब फला सीनियर सिविल जज रावलपिंडी, सीनियर सिविल जज इस्लामाबाद, सीनियर लाहौर, जिला फर्श वेवर, या कोर्ट नंबर 1 मुजफ्फराबाद, कोर्ट नंबर 2 मीरपुर, या जो भी, तो उसके बाद आपने प्रिंसिपल का नाम लिखा जी मिस्टर जमालुद्दीन सन ऑफ अकबालुद्दीन आर और विलेज फला सैंडा फला बनाम ये वो एम नवाज बाद फला, उसके बाद दावा आपका जो है परमानेंट रिजेक्शन का है कि जी आप जो वो हुक्म उतरे जवाबी चाहते हैं, उसके बाद आपने रिस्पेक्टफुल शोध किया, जनाब अली कोर्ट को एड्रेस कर दिया, उसके बाद आपने छठे मरहले पर आपका जो पैरा वाइज फैक्चुअल पैरास ये आपके शुरू हो जाएंगे, यानी आपके केस की जो स्टोरी है वो इस्टेब्लिश हो जाएगी, वो स्टार्ट हो जाएगी और
फ्रैक्चर फ्रैक्स, ये आपने एक दो तीन चार करके पांच छह सात जितने भी आपके पैरे बनते हैं वो आप इसे रेंचिंग कर रहे हैं। यू आर गेटिंग माय पॉइंट ना, कि फ्रैक्चर पैरास के अंदर आपके केस की स्टोरी लिखती होती है। इसके अंदर सिर्फ तीन बातों का आपने ख्याल रखना है कि आपने फ्रैक्चर पैरास के अंदर तीन बातें कोटिंग करनी होती है। ये आपके सिक्स की रिक्वायरमेंट है, जिसका हवाला मैंने शुरू में दिया था जनरल गाइडलाइन के हवाले से कि तीन बातें हमें नहीं करनी। नंबर वन, आपने इसमें लॉ कोटिंग करना, लॉ आपने जहन में रखना है और उसकी ड्राफ्ट करते हुए उसकी उसके दावे दावे की बॉडी लैंग्वेज से उसके जस्टिस से वो जाहिर हो झलकता हो, लेकिन आपने लॉ मेंशन नहीं करना अपनी बॉडी में, क्योंकि लॉ जो मेंशन करेंगे आप एग्रीमेंट लॉ के तहत आए और उसका हवाला आपने यहां तक देना है तो दे देंगे कि इस लॉ के तहत आप दावा दायर कर रहे हैं, लेकिन अंदर आप लॉ कोर्ट बॉडी के अंदर कोर्ट नहीं करेंगे। ये आपका एट स्टेज ऑफ प्रिलिमिनरी आर्गुमेंट या फाइनल आर्गुमेंट या दरमियान में अगर उसकी मेंटेनेबिलिटी पर आर्गुमेंट हो उस वक्त आप लॉ कोर्ट करते हैं कि आपकी मेंटेनेबिलिटी दावे की किस कानून के ज्यादा और किस लॉ के ज्यादा आए हुए हैं। दरमियान में आप बॉडी में आप सिर्फ फैक्ट्स कोर्ट करेंगे, वाकयात कि आपके यानी प्लेंटिव के और डिफेंडेंट के दरमियान वाकयात क्या हुए हैं, स्टोरी क्या है केस की, कहां आप एग्री हुए, आपके और उसके दरमियान क्या रिलेशन था, क्या लीगल रिलेशन था। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द सोशल रिलेशन, आई एम टॉकिंग अबाउट द लीगल रिलेशन। तो उसके और उसके दरमियान क्या रिलेशन था, कहां पे आपके दरमियान कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ या क्या हुआ, डिफेंडेंट ने क्या वायलेशन किया है, ये बातें आपने यहां मेंशन करनी है पार्टी के अंदर। तीन बातें नहीं लिखनी, लॉ नहीं लिखना, एविडेंस नहीं लिखनी, शहादत भी यहां नहीं लिखनी। शहादत जब आप शहादत कोर्ट के अंदर देंगे जो स्टेज आएगा तो उसके अंदर आपने अपनी शहादत जो है वो थ्रू एविडेंस और या डॉक्यूमेंट्री आया केस में भी कानून शहादत की रिक्वायरमेंट के मुताबिक आपने अपने केस जो है वो साबित करना होता है। तीसरी चीज जो है वह है आपकी स्कैंडलस स्टेटमेंट। स्कैंडलस स्टेटमेंट ऐसी होती है कि बिना वजह की और गैर जरूरी किस्म की इल्जाम कश और दूसरे को जो है वो इस तरीके से हमारी सोसाइटी के अंदर थोड़ा सा हम बदकिस्मती से इको लविंग सोसाइटी हैं, हम अनाप्रस्त लोग हैं, हमारी सोसाइटी इस तरह की है जिस तरीके जिसको आपने बदलना है, आपने तब्दील करना है, हमने ईगो से बाहर निकलना है, हमने जो है टू द पॉइंट फैक्चुअल बात करनी है। हमने खाम खा की मोस्टली फैमिली केसेस के अंदर ये होता है, अगर वो एक लड़की दावा दायर करती है तो ये लिखना चाहती है कि जो वो ये शराब भी पीता है, ये जनाब जानी भी है, ये लेट भी आता है, ये नकमा भी है, नायब भी है, नखटू भी है। इसी तरीके से अगर वो मर्द दावा दायर करता है तो वो उसके बारे में उसके कैरेक्टर पर जो है वो खाम खा के जो जाने की कोशिश करता है, उसको अंदर वो खामियां भी बयान करता है कि जो उस लड़की के अंदर नहीं होती हैं। तो इस तरफ आपने नहीं जाना, ये जो ब्रेकिंग के रूल्स हैं चाहे उस पर सिविल साइड भी इस तरीके से कि आप जो है दूसरे को खाम खा फ्रॉडी है, वो डिजिटेटर है, वो इस तरह उसने किया, इस तरह नहीं, उस करेक्टर पर आपने जो है वो अटैक नहीं करना है। आपने अपना मुद्दा बयान करना है कि मेरा उसके साथ ये मामला था, ये तलक था, ये लेन देन था और ये उसने मुझे नहीं दिया, फ्रॉड डेट को ड्यू था, फ्रॉड डेट गुजर गई या उसके बाद उसने मुझे नहीं दिया, वादे के बावजूद नहीं दिया, तो ये आपकी फैक्चुअल बात है। इसके अलावा जो सेकेंडरी स्टेटमेंट है वो आपने इसके अंदर नहीं देनी और मटेरियल फैक्ट्स डालने हैं जो रिलीवेंट होंगे। इन मटेरियल अननेसेसरी एलिबरेशन और डिटेल में आपने नहीं जाना है। इस बात का बतौर खास आपने जो है वो ख्याल रखना है। अगर आप स्कैंडल स्टेटमेंट डालेंगे तो वो आर्टिकल 6 रूल 16 के तहत जो है कोर्ट के पास ये पावर है कि उसको स्ट्राइक आउट कर दे, उसको दावे का हिस्सा ना साबित करे, उसको दावे से जो है अलग कर दे, और ये बातें आपने जहन में रखनी है। उसके बाद फैक्चुअल पैरा आपकी खत्म हो गई, आपने अपना केस जो है वो एस्टैब्लिश कर लिया। यहां ये बात आपने जहन में रखनी है कि ये जनरल गाइडलाइन डिस्कस करने के बाद हम यहाँ प्रेम ड्राफ्ट भी करेंगे, या ये कि जो आपका वेबसाइट है सिटी लॉ कॉलेज की उसके अंदर में इसके जो सिंपल है मुख्तलिफ दावाजात के वो वहाँ अपलोड इंशाल्लाह सिटी लॉ कॉलेज की मैनेजमेंट को दूंगा, वो वहाँ अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से देख लेंगे कि जिसके अंदर आप इन रूल्स की इन जनरल गाइडलाइंस की झलक नजर आएगी तो फिर आपके जहन में होगा, यानी आपने कंफ्यूज नहीं होना कि ये हम गाइडलाइन पढ़े तो दावा कैसे ड्राफ्ट करेंगे, ये फैक्चुअल पैरा तो उसके अंदर में जब ड्राफ्ट हुए होंगे तो फिर आप उसको डिस्कस करेंगे, उनको जब आप रीड आउट करेंगे तो आपको इंशाल्लाह अज़ीज़ उसके अंदर से क्लियर बात समझ आएगी, लेकिन बुनियादी बातें अगर आपके जहन में नहीं होगी तो हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। फैक्चुअल पैरास के बाद नंबर 7 पर आ जाता है आपका लीगल पैरास।
years. कानूनी तीन पैर रहते हैं. नंबर वन काज ऑफ एक्शन, नंबर टू टेरिटोरियल जुरिडिक्शन और नंबर तीन पिकनरी जुरिडिक्शन. ये मैं लिख देता हूं ताकि आपके ध्यान में रह जाए. ये काज ऑफ एक्शन, नंबर टू टेरिटोरियल जुरिडिक्शन, और नंबर तीन ये लास्ट है पिकनरी जुरिडिक्शन. ये तीन चीजें जो है वो ये नजर आ रही है, ये तीन चीजें जो है वो आपने ध्यान में रखनी है लीगल पैराज के अंदर. सबसे पहली है काज ऑफ एक्शन बनाया जावा. ये जो बातें आपने ऊपर बयान की है फैक्चर पैराज के अंदर, इनको करने का आपको जवाब हासिल है, ये आपने मेंशन करना है. इस काज ऑफ एक्शन पे जो साइड में थोड़ा सा रिपीट कर दो आपके सामने, यहां कि ये कॉल ऑफ एक्शन एक इतनी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि इसको मेंशन किए बगैर, इसको डिस्क्लोज किए बगैर आपका दावा जो है वो मेंटेनेबल नहीं होता है. मिसाल के तौर पर सादा सी मिसाल आपको देता हूं कि आपके घर है उसकी खिड़की जो है वो एक साइड पर खुली है जहां आपको हवा आ रही है, रोशनी आ रही है, पानी रोशनी आ रही है और हवा आ रही है वहां से, तो उसको एक बंदा जो है वो बंद करना चाहते हैं. आपने उसको कहा कि आप उसको बंद नहीं करते, कट गया नहीं करते. एक बंदा वहां दीवार लगा रहा था जिससे आपकी खिड़की जो है वो जिस साइड पर, ये नहीं किया मतलब दूसरे के प्लाट में खिड़की खोलते हैं, दूसरे के प्लाट में खिड़की नहीं खोल सकते हैं. आपने उस साइड पे जहां गली है उस साइड पर खिड़की खोली है जहां आपका जिस साइड पे आपका राइट है, इजमेंट राइट आपको पता है, इजमेंट एक्ट के अंदर आपने ये पार्ट नंबर वन या टू में ये पड़ी होगी, तो वो जो है वो बंद कर रहा है और आपने उसको कहा कि आपने यहां दीवार नहीं लगानी है. मैंने कहा ठीक है नहीं लगाता, तो बात खत्म हो गई ना. यानी आपका जो उसके दरमियान कंट्रोवर्सी थी वो खत्म हो गई. तो अगर आप दावा दायर करते थे तो आपको तो दावा दायर करने का कोई जवाब ही नहीं है, क्योंकि उसने तो आपकी बात मान ली है, उसने तो काम रोक दिया हुआ था. तो अगर वो कहता है कि मैं नहीं करता, मैं आपकी बात से नहीं रुकता, और वो कंटिन्यूसली जो है वो कंस्ट्रक्शन कर रहा है और आपकी जो खिड़की है जहां से रोशनी या हवा जो है वो आ रही थी आपको घर में दाखिल हो रही थी, उसको वेंटिलेटर का जो सिस्टम था उसको जो है वो डैमेज कर रहा है, जो कि आपका इजमेंट राइट है, हक की आसाइश है आपका, उसको मुतासर कर रहा है, ऐसी सूरत में फिर आपको ये जवाब बन जाता है कि आप कोर्ट में जो है जा सकते हैं. यही काज ऑफ एक्शन है. काज ऑफ एक्शन का बेसिकली मतलब होता है बनाए दाव, बनाए दाव यानी दावा करने का जवाब. दूसरी सूरत यह है कि मिसाल के तौर पर एक बंदे ने आपको पैसे देने हैं, तो वो आपको पैसे जो है वो ड्यू डेट पे आके कहता जी ये ले आपके पैसे नहीं देने थे, तो फिर तो आपको कोई काज ऑफ एक्शन नहीं है, आपको उसके दिन में तो कोई कंट्रोवर्सी नहीं है. लेकिन डेट ड्यू हो गई और ड्यू डेट के बाद भी वो आपको नहीं दे रहा है, लेट लैंड से काम ले रहा है, या वो आपको डिनाई कर रहा है, आपके राइट को डिनाई कर रहा है, तो फिर आपको ये काज ऑफ एक्शन पैदा हो गई. तो ये काज ऑफ एक्शन मेंशन करनी है. मिसाल के तौर पर काज ऑफ एक्शन तीन स्टेप है, इसके दो तीन स्टेप होते हैं. ये रिकवरी या मनी वाली एग्जाम्पल ले लेते हैं कि आपने रिकवरी या मनी का जो दावा दायर करना है, आपने जो पहली काज ऑफ एक्शन आपने कब पैदा हुई, जब आपने उसको पैसे उधार दिए. दूसरी काज ऑफ एक्शन कब पैदा हुई, तो पैसे ड्यू हुए. तीसरी काज ऑफ एक्शन और ये आखिरी है कि जब उसने आपको पैसे देने से इनकार कर दिया, आपने डिमांड किया और उसने आपको पैसे देने से इनकार कर दिया, तो ये आपकी तीसरी काज ऑफ एक्शन है और यही फाइनल है. और स्टिल उसने आपको नहीं दिया तो आपकी ये काज ऑफ एक्शन कंटिन्यू है. उसके बाद अगर मतलब है आपका टेरिटोरियल जुरिडिक्शन का, टेरिटोरियल जुरिडिक्शन आपको पता है टेरिटोरियल इलाके को कहते हैं, कि इलाके के हिसाब से जो जुरिडिक्शन का क्या तरीकेकार होगा. ये जुरिडिक्शन इसलिए मेंशन की जाती है कि ऐसे ना हो जी कि किसी एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है वो बड़ा ओवर बढ़ने जाए, तो आप रियासत ने सिस्टम ऑफ जस्टिस ने एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस के जरिए जो है वो
इस चीज को डिवाइड किया है, यूनिट्स के अंदर डिवाइड किया है, मुख्तलिफ टेरिटोरीज में डिवाइड किया है, मुख्तलिफ हिस्सों में सब्जेक्ट मैटर के लिहाज से डिवाइड किया है, टेरिटोरी के लिहाज से डिवाइड किया है। पेकनरी जुरिडिक्शन यानी मालियाती इख्तियार इस्तेमाल के लिहाज से इसको तकसीम किया है कि ताकि सिस्टम ऑफ जस्टिस जो है वो बेहतर तरीके से एडमिनिस्टर हो सके। तो टेरिटोरियल जुरिडिक्शन के हवाले से जो रिलेवेंट लॉ है सेक्शन 20 ऑफ सीपीसी 1908 है, मैं यहां मेंशन कर देता हूं सेक्शन 20 ऑफ सीपीसी। तो इसके अंदर आपको ये गाइडलाइन प्रोवाइड होती है कि आप अपना दावा जो है वो किस एरिया में दायर कर सकते हैं। आप अपना दावा जो है वो तीन जगहों पर दायर कर सकते हैं। नंबर वन, जहां सब्जेक्ट मैटर सिचुएट कर रहा है, यानी कि आपके उसके दरमियान किसी प्लाट पर झगड़ा है, किसी एग्रीकल्चर लैंड पर झगड़ा है, किसी प्लाजे पर झगड़ा है, किसी दुकान पर झगड़ा है, किसी मकान पर झगड़ा है, तो वो जिस जिले की जिस तहसील की जुरिडिक्शन में उसके उस इलाके में जिस तहसील के रकबे में वो पाया जाता है, जिस तहसील के एरिया में वो पाया जाता है, तो उसी तहसील हेडक्वार्टर पर, उसी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर आप अपना दावा जो है वो दायर कर सकते हैं, उसके अलावा किसी जगह नहीं। ये पहला पॉइंट है कि जहां सब्जेक्ट मैटर सिचुएट करता है आप अपना दावा वहां दायर कर सकते हैं। दूसरी चीज है आप कि जहां आपको कॉज ऑफ एक्शन पैदा हुआ आप अपना दावा वहां भी दायर कर सकते हैं, ये भी सेक्शन 20 के अंदर मेंशन है। तीसरी चीज है कि जहां डिफेंडर रिजाइड करता है तो वहां भी आप अपना दावा दायर कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर ए और बी के दरमियान कॉन्ट्रैक्ट हुआ, वो कॉन्ट्रैक्ट जो पेंडिंग में हुआ, प्लाट जो है जेल में था और डिफेंडेंट जो है वो लाहौर में रहता है। तीन जगह हुई जिनकी पिंडली में उन्होंने आपस में मुआहदा किया ए और बी ने, और जिस सब्जेक्ट मैटर यानी जिस प्लाट की बाबत मुआहदा किया, एग्रीमेंट किया, तो वो प्लाट जो है वो जेल में पाया जाता है। और जो डिफेंडेंट है यानी फिर के दो है जो वायलेशन कर रहा है जिसके खिलाफ कोर्ट में जाना मतलब है, वो जो है वो लाहौर में रहता है। अब ये प्रिंटिव के पास ऑप्शन है कि वो पिंडी में भी दावा दायर कर सकता है, वो जेल में भी दावा दायर कर सकता है, वो लाहौर में भी दावा दायर कर सकता है। पिंडी में इसलिए कर सकता है कि वहां काज ऑफ एक्शन पैदा हुई, जेल में इसलिए कर सकता है कि वहां सब्जेक्ट मैटर सिचुएट करता है, और लाहौर में इसलिए कर सकता है कि वहां डिफेंडेंट रिजाइड करता है। ये प्रैक्टिस के अंदर वैसे जनरल प्रैक्टिस में जो ज्यादा जो चीज प्रिवेल की जाती है, जो ज्यादा प्रैक्टिस में जो चीज अडॉप्ट की जाती है वो सब्जेक्ट मैटर के लिहाज से की जाती है कि जहां जिस इलाके में वो जो चीज पाई जाती है वहां दावा दायर होता है। लेकिन अगर आप दूसरी दो जगहों पर भी आपके दावा दायर करना है, कन्वीनियंस आपकी इसमें हो, तो आप ये आपके पास सीपीसी के सेक्शन 20 के तहत ये इख्तियार आपके पास हासिल है। हाँ, एक बात और ध्यान में रखें कि अगर डिफेंडेंट ज्यादा है, अगर डिफेंडेंट ज्यादा है, एक से ज्यादा है, और एक डिफेंडेंट जो है वो ऐसी जगह पर पाया जाता है जहां दावा दायर करना चाहते हैं, तो भी आप जो है वो वहां दावा दायर कर सकते हैं। यानी ऑल ऑफ आइदर ईच और एनी वन ऑफ देम, अगर सब या उनमें से कोई एक भी अगर डिफेंडेंट जहां किसी एरिया में रिजाइड करता है, यू कैन फाइल योर सूट बिफोर दैट डिस्ट्रिक्ट। ये हो गया। उसके बाद अगला मरहला है पेकनरी जुरिडिक्शन का, मालियाती के हिसाब से जो जुरिडिक्शन है उसका, कि आपने अपना दावा जो है वो किस जगह पर सॉरी किस कोर्ट में जब दायर करना है, तो आपको पता है कि सिविल कोर्ट जो है वो डिवाइडेड है क्लास वन क्लास टू क्लास थ्री में। सिविल कोर्ट इनमें क्लास वन क्लास टू और क्लास थ्री सबसे ज्यादा जो पावर होती है वो क्लास वन के पास होती है, उससे कम टू के पास होती है, उससे कम या वो थ्री के पास होती है। पहले ये क्लास जो थ्री है इसको 50,000 तक जो है वो जो मालियत के मैटर थे वो इसको रेफर किए जाते थे। अभी इसकी प्रीलिमिनरी जुरिडिक्शन में 2,00,000 तक उन्होंने एक्सटेंड कर दी है, और इसकी जो है वो 5,00,000 तक या 25,00,000 तक इसकी क्लास टू की कर दी, और इसको क्लास वन की होती है वो अनलिमिटेड होती है। अब ये किस चीज की मालियत, जो सब्जेक्ट मैटर है आपके उसके दरमियान जो झगड़ा है उस चीज की जो मालियत है, तो उसको आपने मेंशन करना है इसके अंदर कि दैट द वैल्यू ऑफ द सूट इज RS3, वो उसके हिसाब से फिर आपकी जो सिविल कोर्ट मुतलका बनेगी उसके अंदर आपका जो कोर्ट मैटर जो है वो रेफर किया जाएगा।
ये इसलिए भी कि कोर्ट की जुरिडिक्शन का तयन किया जाए, और इसलिए भी कि आपको पता है कि कोर्ट फी एक्ट के तहत जो है वो कोर्ट फीस 25,000 रुपये से ज़्यादा की जो हमारी किताबें होते हैं उनके पास उन पर जो 7.50 के हिसाब से जो कोर्ट फीस जो आपने फिक्स करनी होती है, तो इसलिए भी ये पैरा जो है मेंशन करना ज़रूरी होता है। इसके बाद ये मैं मिटा देता हूँ, यहाँ से आगे चलते हैं नंबर 7 दी गई पैरा से। इसके बाद आपकी ये प्ले क्लॉज आ जाएगी, यानी लीगल पैरास या आपको नजर आ रही होगी लीगल पैरास के बाद आपने जो प्ले क्लॉज जो वो डालनी है, प्ले क्लॉज। इसके अंदर आपने अदालत से मांगा है कि जो आपकी और डिफेंड के दरमियान जो कंट्रोवर्सी थी, जो स्टोरी आपने इस पैरे के अंदर एस्टैब्लिश की और वो सारी जो केस आपका बनता है, अब आप अदालत से क्या चाहते हैं। मिसाल के तौर पर अपना कोई राइट क्लियर करना चाहते हैं, आप किसी इंस्ट्रूमेंट को कैंसिल करवाना चाहते हैं, आप जो किसी इंतकाल म्यूटेशन को जो है कैंसिल करवाना चाहते हैं, आप जो है कोई परमानेंट एडिक्शन चाहते हैं, कोई डिफेंडर को किसी चीज़ से रोकना चाहते हैं, आप कोई पैसिव की रिकवरी चाहते हैं, आपको जो है वो किसी प्लाट का कब्जा चाहते हैं, आप किसी एग्रीकल्चर लैंड का कब्जा चाहते हैं, किसी घर का कब्जा चाहते हैं, आप चाहते क्या हैं, तो वो प्रे प्रे का मतलब यानी इस्तदा, प्रे का क्या मतलब है इस्तदा, तो अपनी इस्तदाई प्रे के अंदर जो है वो अपना जो कोर्ट के सामने अपना मैटर जो है वो रखना है कि हम जो है कोर्ट से मिलकर किस चीज़ का तगड़ा लगा रहे हैं। प्रे क्लास के बाद आपने यहाँ ये इस तरीके से 3, 4, 5, 6 दायरों का जो प्रे क्लास होगी आपकी, उसके बाद आपने प्रिंटिव के सिग्नेचर करवाने हैं, जहाँ आप लिखेंगे प्रिंटिव थ्रू कौंसल जो भी ABCD उस वकील साहब का जो नाम है वो यहाँ आप मेंशन कर देंगे, यहाँ प्रिंटिव के सिग्नेचर करवाएंगे और यहाँ जो भी ये वकील साहब है इनके सिग्नेचर जो है वो आप यहाँ करवाएंगे, तो ये आपका दावा यहाँ यहाँ तक मुकम्मल हो गया। इसके बाद एक मल्ला और है प्रेयर क्लास के बाद, ये आर्डर सिक्स रूल 15 के तहत आपने वेरिफिकेशन जो है वो करवानी, उस दावे पर मैंडेटरी है वेरिफिकेशन, ये इस वेरिफिकेशन के अंदर आपने तीन चीजें जो वो डालनी आपकी मैंडेटरी हैं, एक ओथ डेट एंड प्लेस कि ये आप वेरीफाई करें, ये जितना दावा आपने यहाँ फैक्चुअल पैरा डाले हैं लीगल पैरा डाले हैं इनकी बाबत आप अपने वेरिफिकेशन देनी है अनओथ, और अनओथ पहले बात ये वेरिफिकेशन अनओथ होगी अलग पर होगी, दूसरी बात इसमें आपने डेट मेंशन करनी है, और तीसरी बात आपने इसमें प्लेस मेंशन करनी है कि किस जगह पर ये आप कर रहे हैं, जो भी टेरिटरी है वो पिंडी है इस्लामाबाद है लाहौर है कराची है, वो आप इसमें मेंशन करनी है, ये Article 6, Rule 15 की रिक्वायरमेंट है, यानी ओथ डेट एंड प्लेस, ये तीन बातें होगी। उसके बाद आपने ये ओथ आपने दो हिस्सों पर मुश्तमिल देना है, एक हिस्सा आपका हो गया ये वाले पैरास ये फैक्चुअल पैरास, इनकी बाबत आपने ये देना है कि मिसाल देता हूँ इट इज वेरीफाइड ऑन ऑथ एंड गवर्नमेंट इंडिया 12th May 2020 दैट द कंटेंट्स ऑफ द अबव प्लेंट फ्रॉम पैरा नंबर 1 ये 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है जी, ये फैक्चुअल पैरास 1 to 5 आपके ज्यादा भी हो सकते हैं 6, 7, 8, 10, 11, 12 भी हो सकते हैं, मैं एग्जाम्पल देख लीजिए आपको समझाता हूँ कि ये फैक्चुअल पैरा जो है इनकी बाबत आपने वेरिफिकेशन किस तरीके से करनी है, इट इज वेरीफाइड ऑन ऑथ एंड गवर्नमेंट ऑन दिस डे ऑफ May 2020 दैट द कंटेंट्स ऑफ द पैरा नंबर ऑफ द प्लान फ्रॉम पैरा नंबर 1 to 5 आर ट्रू एंड करेक्ट टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज एंड बिलीफ, नॉलेज एंड बिलीफ, क्योंकि इन पैराज का आपको अपने तौर पर पता होता है, आपको खुद से नॉलेज होता है और आप उस पर यकीन करते हैं, ये जहाँ स्टोरी आपने बयान की है आप उस पर यकीन करते हैं और आप उसको अपने तौर पर आपको इसका इल्म है, ये किसी ने आपको नहीं बताया,
ठीक है, जबकि ये जो तीन लीगल पैराज है ये वो है जो आपको वकील साहब होता है। तो ये आपने इंफॉर्मेशन देने पर है कि रेस्ट ऑफ द पैरा यानी बकाया पैरा, रेस्ट का मतलब क्या होता है बकाया, बकाया पैरा रेस्ट ऑफ द पैरा आर ट्रू एंड करेक्ट एज पर माय इंफॉर्मेशन, रेस्ट ऑफ द पैरा आर ट्रू एंड करेक्ट एज पर माय इंफॉर्मेशन, यानी इनका लिखेंगे एज पर माय नॉलेज एंड बिलीफ, इनका लिखेंगे एज पर माय इंफॉर्मेशन। मैं यहां लिख देता हूं बल्कि ताकि आपको याद है, नॉलेज एंड बिलीफ और तीन का आप लिखेंगे इंफॉर्मेशन, ये जो तीन लिखे पैरा थे इनका क्या लिखेंगे एज पर माई इंफॉर्मेशन, इनका क्या लिखेंगे फैक्चुअल पैरा का नॉलेज एंड बिलीफ। तो वेरिफिकेशन आपकी क्या बनेगी, इट इज वेरीफाइड ऑन ओथ एट रावलपिंडी ऑन 12th डे ऑफ मई 2020 that the contents of the plan from paragraph 1 to 5 are true and correct according to my knowledge and belief, yah baat ek aapki mukammal ho gayi, and rest of the paragraphs these legal paragraphs are true and correct as per my information, bas clear। तो जिस तरीके से आपने जो है वो इसकी वेरिफिकेशन करनी है, जहां बहुत सारी जगह पर मैंने देखा लोग गलती करते हैं, प्रोफेशनली गलती करते हैं कि वो इसको और इसको आपस में मिक्स कर देते हैं, इसको बाइफर्केट किया आप इस आर्टिकल 6 रूल 15 को पढ़ लीजिएगा, आप सीपीसी 19 जो है इसको आप जरूर पढ़िएगा, इसके अंदर हमने क्लियर किया हुआ है कि आपने ये दो हिस्सों में आपने ये वेरिफिकेशन देनी है, फैक्चुअल पैराज की अलग और लीगल पैराज की अलग। तो ये थे आपके जो है वो जनरल गाइडलाइन टू योर प्लान। इस हवाले से अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा तो वो हमारे जो व्हाट्सएप ग्रुप है उस पर आप भेज देंगे, वहां से जैसी कार्यक्रम मैनेजमेंट की तरफ से मुझे मिलेगा तो मैं इंशाल्लाह आपके साथ नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपकी जितनी क्वेरीज होंगी इस लेक्चर से रिलेटेड जो आज मैंने आपको दिया तो वो इंशाल्लाह मैं रिजॉल्व करूंगा। अभी हमारे पास कुछ टाइम है तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। मैंने जनरल गाइडलाइन ग्रेडिंग किया था, फिर मैंने ग्रेडिंग को डिफाइन करते हुए कहा था कि प्लान एंड रिटर्न स्टेटमेंट, अभी हमने प्लान पढ़ा है तो नाउ वी आर मूविंग टू रिटर्न स्टेटमेंट द अदर पार्ट ऑफ द ग्रेडिंग द सेकंड पार्ट ऑफ द ग्रेडिंग। सेकेंड पार्ट है हमारे पास ही, पहला पार्ट हमने प्लान ये था और दूसरा पार्ट है रिटर्न स्टेटमेंट। ठीक है, ये हमने जब डिस्कस कर लिया है अब हम जब वो इसको डिस्कस करेंगे। जनरल गाइडलाइन में जब हमने रिपीट कर लो इज प्रोवाइडेड इन आर्टिकल 6 बट पर्टिकुलरली एक्सक्लूसिवली गाइडलाइन रिगार्डिंग प्लान आर प्रोवाइडेड इन आर्टिकल 7 एंड एक्सक्लूसिव गाइडलाइन रिगार्डिंग रिटर्न स्टेटमेंट इज प्रोवाइडेड इन आर्टिकल 8 ऑफ सीपीसी 19-0A। तो नाउ वी आर डिस्कसिंग द रिटर्न स्टेटमेंट। रिटर्न स्टेटमेंट में सबसे पहले जिस तरीके से आपने प्लान में सबसे ऊपर जो नेम ऑफ कोर्ट लिखा या हम वही लिखेंगे नेम ऑफ द कोर्ट। अच्छा, रिटर्न स्टेटमेंट क्या है, प्लान क्या है, प्लान इज अवेयरमेंट ऑफ द प्लेंटिफ यानी प्लेंटिफ मदई का मौकफ है,
इन साइज प्रिसाइज वर्ड में अगर आपको बताऊं कि प्लेट इज ए एबरमेंट और कंटेंशन ऑफ द प्लेंटिफ वेयर एज द रिटर्न स्टेटमेंट इज ए कंटेंशन ऑफ द डिफेंडेंट, यानी मदई के मौकफ को दावा कहते हैं और मदराय के मौकफ को जवाब दावा कहते हैं। हमने मदई के मौकफ की बाबत जहां पे गाइडेंस अपने लेक्चर के प्रीवियस पार्ट में पढ़ ली कि किस तरीके से उसने अपना मौकफ देना है, किस तरतीब में देना है, अब डिफेंडेंट के मौकफ के बारे में जानेंगे कि उसने किस तरतीब से देना है। तो नया मुफ्ती कोर्ट जहरा जिस केस के अंदर मदई ने दावा दायर किया, डिफेंडेंट को नोटिस हो गए, डिफेंडेंट हाजिर हो गया, अब डिफेंडेंट से कोर्ट ये तलब करेगी कि आपके खिलाफ ये दावा जरा आप अपना मौकफ दें इस पर, यानी जवाब दावा दें। तो फिर जाहिर बात है कि वो भी उसी कोर्ट का नाम लिखेगा जिस कोर्ट के अंदर वो केस चल रहा है, क्योंकि मदई ने तो जब दावा दायर किया तो वो फ्रेश केस था। अब जब डिफेंडेंट को तलब कर लिया गया है तो ये सब जो विषय है अदालत के अंदर जेरे इल्तवा है, तो अब उसी कोर्ट का नाम जो जिस कोर्ट का जिस कोर्ट के अंदर जिस कोर्ट ने उसको तलब किया डिफेंडेंट को, उसी कोर्ट का जो नाम मेंशन करेगा सबसे पहले। उसके बाद नंबर टू बनाने पर यहां वो जो प्लेंटिफ और डिफेंडेंट की फुल डिस्क्रिप्शन नहीं देगा, फुल डिस्क्रिप्शन नामों की नहीं देगा, बल्कि प्रिसाइज ये लिखेगा पर्सन ए बी सी, ए बी वर्सेस सी डी, मदई का नाम फर्स्ट ए बी और डिफेंडेंट का नाम सी डी है, तो इस तरीके से वो अपना मेंशन करेगा। यानी फुल डिस्क्रिप्शन देने की इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि जब मदई ने तो दावा दायर किया था तो तलबी करवाना था, तलबी करवानी थी, इसलिए पूरा एड्रेस कानून ने तकाजा किया। लेकिन अब तो चूंकि तलबी हो चुकी, अब तो मैटर सब जो डिस अदालत में जेरे तबाह है, अब वो अदालत में हाजिर हो चुका है, अब किसकी तलबी करवानी है, इसलिए यहाँ पूरा जो है नाम मेंशन करने की पूरी पैरेंटेज कास एजेंट सारी चीज मेंशन करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ नाम लिखने की जरूरत है। और अगर मदई ज्यादा है तो सिर्फ पहले नंबर पे जो सीरियल नंबर वन में मदई है उसका नाम लिखा जाएगा, इसी तरीके से डिफेंडर अगर ज्यादा है तो सीरियल नंबर वन में जो डिफेंडर है उसका नाम लिखा जाएगा और आगे वगैरह कर दिया जाएगा अगर उर्दू में है, और अगर अंग्रेजी में है तो एंड अदर्स कर दिया जाएगा जिसमें बकाया लोग जो कवर हो जाएंगे। इसके मतलब पर आपका वही नेचर ऑफ द सूट जिस तरीके से ऊपर आपने मेंशन किया, और उसको फिर आपने अंडरलाइन करना है, और चौथे मरहले पर आपने ये जो दावे में मेंशन है वही आप मेंशन करना है कि किस दावे के अंदर आप अपना जवाब दे रहे हैं कि रिटर्न स्टेटमेंट ऑन बिहाफ ऑफ ये मैं जवाब ऐसे दावे करता हूं कि आप किसकी तरफ से अपना जवाब दावा कर रहे हैं। क्योंकि देखिए अगर आप डिफेंडेंट ज्यादा है, दो चार पांच छह दस है, तो ऑफकोर्स कि आप किसी ज्यादा सबको रिप्रेजेंट कर रहे होंगे, या उनमें से दो को कर रहे होंगे, चार को कर रहे होंगे, नंबर छह और सात को कर रहे होंगे, नंबर पांच को कर रहे होंगे, नंबर आठ को कर रहे होंगे, तो जिसको भी आप कर रहे हैं आप सब भी कर रहे हैं, तो फिर आपने लिख देना है कि आप डिफेंडेंट्स ऐसा देने में जमा बन जाएगी, प्लूरल बन जाएगा। और अगर आप उनमें से किसी दो चार को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आप इनको जितने सीरियल नंबर पर दावे में जिस सीरियल पर वो फाल करते हैं तो वो नंबरिंग आप यहाँ लिख देंगे दो चार पांच जो भी, यानी कि किसकी तरफ से आप ये जवाब दावा जब दाखिल करेंगे आपने इसको भी आपने अंडरलाइन करना है। ठीक हो गया जी। इसके बाद पांचवें मरहले पर फिर उस तरीके से आपने रिस्पेक्टफुली जनाब यारी अगर उर्दू में तो जनाब यारी, अंग्रेजी में तो रेस्पेक्टफुल शो, तो उसी तरीके से यहां तक तो ये चीजें थोड़ी सी काम नहीं जाएंगी, जो थोड़ा बहुत फर्क आया वो मैंने यहां मेंशन कर दिया आपके सामने। इससे आगे जो है मुझे आकर चीजें थोड़ी सी फर्क आएगा दावे की इस वक्त, वो ये है कि सबसे पहले आपने एक हेडिंग देनी है प्रीलिम मिनरी ऑब्जेक्शन, इनको उर्दू में उजराते इब्तदाई कहते हैं,
कि भाई जो दावा था, ये जो दावा था, ये जो मदीन ने दायर किया, इसके अंदर क्या कानूनी नुक्स है। जितने पॉसिबल प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन है वो यहां पर मेंशन कर देता हूं ताकि आपके जहन में रह जाए कि प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन से क्या बात। उस रात के इब्तदाई यानी कि बेसिकली इसमें मकसद ये है कि डिफेंडेंट ये कह रहा है कोर्ट से कि जनाब इसके जो अनमेरिट्स फैक्चुअल बातें हैं वो तो बाद की बात है, पहले तो इसके दावे के अंदर ये कानूनी नुकास है, तो ये दावा मेंटेनेबल नहीं है, ये काबिल रवा नहीं है, ये इंटरटेनेबल नहीं है, ये प्रोसीजेबल नहीं है, ये एडजुडिकेटेबल नहीं है, इसका दावा जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाए इसी मरले पर विदाउट गोइंग टू फादर फर्नांडो सलमोनी। किसी बाजाबता कार्रवाई, बाजाबता ट्रायल, बाजाबता प्रोसीडिंग के बगैर ही इसी मरले पर इसका दावा जो है वो आप डिस्कस कर दें, सॉरी रिजेक्ट कर दें, ये इस्तदा करता है प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन के अंदर डिफेंडेंट। मिसाल के तौर पर मुमकिन पॉसिबल प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन क्या हो सकते हैं, मैं वो यहां मेंशन कर देता हूं। नंबर वन, अच्छा एक बात और आपको बताऊं कि ऐसे नहीं करना कि ये जो मैं यहां लिख रहा हूं तो ये अगर आप प्रैक्टिस में कर चले जाए तो ये सारे आप उठा के मार लेते हैं, ऐसे नहीं हुआ। इनमें से ये तो मैं जो पॉसिबल जो लिए जा सकते हैं ऑब्जेक्शन जितने वो यहां मेंशन करा, उनमें से जो आपको हासिल हो तो वो आपने वहां एजुकेट करना है। मिसाल के तौर पर आपने जब वो मैं यहां लिखता हूं कि स्टूडेंट बार बाई लॉ और आपका जो दावा था जो आपके खिलाफ आया हुआ है जिस पर आप जो दावा दे रहे हैं तो वो तो बार बाई लॉ ही था और आपने उसमें लिख दिया, तो कल का जब कोर्ट में जब बात चलेगी जब आर्गूमेंट हो गया तो कोर्ट आपसे पूछेगी ना कि वकील साहब आपने यहां लिखा है कि बार बाई लॉ, ये तो बार बाई लॉ नहीं है, इसलिए आपने ऐसी चीज मेंशन करनी है जो नुक्स उसके अंदर हो। ऐसे नहीं हवा में ये सारे उठाकर आपने वहां मेंशन नहीं कर देने कि ये बस कट कॉपी पेस्ट लगा देना है कंप्यूटर से उठाकर, ऐसा नहीं करना। एक वैसे प्रोफेशनल लॉयर के या प्रोफेशनल स्टूडेंट के एग्जामिनेशन में भी आपने ऐसे करना है और अपनी जब प्रैक्टिकल लाइफ होगी जब आप वकील बनेंगे तो तब भी आपने ऐसे करना है कि दावे को पढ़कर उसको अंडरस्टैंड करके उसके अंदर से जो नुक्स बनते होंगे वो नुक्स आपने यहाँ पर में पॉइंट वाइज एक दो तीन चार पाँच जितने भी बनते हैं वो आपने उस तरीके से मैंशन करने होंगे। तो इसलिए आपने जो जितने पॉसिबल ऑब्जेक्शन है वो मैं आप समझ गया जो शेयर करता हूं। मिसाल के तौर पर आप लिखते हैं कि दैट, अच्छा एक बात और ध्यान रखिए कि जितने पैरा लोगे चाहे प्लान में हो, रिटर्न स्टेटमेंट में हो, प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन वाले हो या पैरा वाले अप्लाई वाले हो, वो हमेशा दैट दी से शुरू होंगे। दैट की का मतलब था ये, इस तरीके से एक लीगल अपना एक स्टाइल है, लीगल लैंग्वेज का अपने एक मुनफरिद अंदाज है कि इसके पैरा जो है वो इस तरीके से शुरू होते हैं। दैट दी प्लेंटिफ हैव नो कॉल ऑफ एक्शन, यहां पेश हो सकता है ऑब्जेक्शन। आप लिख सकते हैं दैट द सूट ऑफ द प्लेंटिफ इज बार्ड बाय लॉ, आपको पता नहीं कि मुख्तलिफ दावों की लिमिटेशन होती है, मुख्तलिफ दावा जाती है अपनी एक खास लिमिटेशन होती है जो लिमिटेशन एक्ट के अंदर प्रोवाइडेड है, उसका एक स्केड्यूल है, मुख्तलिफ आर्टिकल के अंदर मुख्तलिफ दरख्वास्तों की अपीलों की और दावा जात की जो लिमिटेशन प्रोवाइडेड है। आप ये देखते हैं कि दावा जो है उसमें जिस बुनियाद पर किया है वो बुनियाद जो है उसके हवाले से जो कानून के अंदर टाइम बार्ड हो चुका है, तो आप ये भी एक ले सकते हैं। इसी तरीके से आपकी एक ये बन सकती है कि जो दावा दायर किया है उस बंदे का तो स्टोरी सी तरह नहीं है, तो फिर आप ये लिख सकते हैं यानी इस केस से इस मामले से उसका किसी लिहाज से कोई तर्क नहीं है, तो फिर आप ये लिख सकते हैं कि दैट द प्लेंटिफ हैड नो लोकस राइट टू फाइल एन इंस्टेंट सूट, दैट द प्लेंटिफ
that the plaintiff had no locus standi to file the instant suit. ये भी आप लिख सकते हैं. लोकस स्टैंडाई क्या सब कहते हैं कि वे जो स्टैंड इन द आई ऑफ लॉ, कि कानून की नजर में आप फर्क रहे, जो बंदा दावा देकर आया हुआ है तो आप पर ये ऑब्जेक्शन कर सकते हैं कि ये इसको इससे कोई ताल्लुक नहीं है. मिसाल के तौर पर एक बंदा फौत हो गया तो वो प्रोसिक्यूटर उसको रास्ता बनाने के लिए चला गया तो उसका उससे क्या ताल्लुक है, उससे तो कोई लोकस स्टैंडाई नहीं है. उसका बेटा जा सकता है जिसका उस केस से रिलेटेड ताल्लुक है. तो ये एक आपको मुकरब भी हो सकती है. इस तरीके से आपको ये पता है कि सिस्टम ऑफ जस्टिस ने, हमारा जो जुडिशल सिस्टम है, उसने मुख्तलिफ जो नेचर के सूट्स होते हैं उनको मुख्तलिफ कोर्ट्स के अंदर जो है वो डिवाइड किया हुआ है. तो बास केसेस ऐसे हैं जो एक्सक्लूसिव फैमिली कोर्ट के डोमेन में आते हैं, बास केसेस ऐसे हैं जो एक्सक्लूसिवली रेवेन्यू कोर्ट के डोमेन में आते हैं, और बाद जनरली तो सारे केस जो है वो सिविल कोर्ट के डोमेन में आते हैं, लेकिन सिविल कोर्ट से बाद चीजें जो है उठाकर रेवेन्यू कोर्ट में, कंज्यूमर कोर्ट में, बैंकिंग कोर्ट में और फैमिली कोर्ट में जो है वो उनको भेज दिया गया है ताकि इस सिस्टम को एक बेहतर तरीके से एडमिनिस्टर किया जा सके. अब एक केस ऐसा है कि जो एडमिनिस्टर या एडजुडिकेट बाय द रेवेन्यू कोर्ट था और आप उसको सिविल कोर्ट में देने दावा दायर कर दिया, तो आप ये ले सकते हैं कि दैट द सूट इज बार्ड बाय लॉ, that the suit is barred by law. ये कानून में मना है. इसी किसी और भी इसमें हो सकते हैं कि आर्टिकल 7 रूल 11 कितना रिजेक्टेबल है. ये मैंने एक झलक आपको सिर्फ दी है कि इस तरीके से जितना आपको नुकस है उसके अंदर खामियां हैं, लेकुनाज हैं, तो यू कैन रेज योर ऑब्जेक्शंस इन द प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन एट द फर्स्ट स्टेज ऑफ योर हियरिंग. यानी अदालत ने जैसे आपको मौका प्रोवाइड किया, आप कोर्ट में अपील हुए, तो सबसे पहले आपने ये ऑब्जेक्शन जो रेज कर रहे हैं. तो इस अब ये और भी है, ये तो मैंने सिर्फ चार लिखे हैं, ये 8-10-12 ज्यादा है, तो वो जब मैं सिंपल आपके साथ शेयर करूंगा मुख्तलिफ दवाजात के इसकी वेबसाइट पर, तो इंशाल्लाह आप वहां से उनको पिक कर लीजिएगा. हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं. ये जो पहुंचे थे प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन में रिस्पेक्ट फॉर इश्यूज के बाद, इसके बाद आपका पैरा आया. हाँ, एक बात हो, जब आपके प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन खत्म हो जाएंगे तो पॉजिटिव रहने पर आपने एक चीज और ये करनी है कि दैट द रियल फैक्ट्स ऑफ द केस आर दैट. इस तरीके से यानी मदई ने जो केस दायर किया हुआ है उस पर दायर आपका भी एक मौकफ होगा, वो आपने इस पैरे में मेंशन करना है. यानी जब आपके प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन के लीगल मुद्दे खत्म हो जाएंगे तो आप दैट रियल फैक्ट्स ऑफ द केस आ रहा है, यानी कि वो रियल फैक्ट्स नहीं है मदई ने लिखे हैं बल्कि रियल फैक्ट्स मैं यहां लिख रहा हूं, ये रियल फैक्ट्स है, वो आपने यहां 1-2-3 पैरा जितने भी आपके बनते हैं वो आपने यहां डाल देने हैं. उसके बाद आपका एक हेडिंग इस तरह, यहाँ पर प्रीलिमिनरी ऑब्जेक्शन की हेडिंग दी है, इस तरीके से एक हेडिंग और आप देंगे पैरा वाइज रिप्लाई. अब आप जो देने जा रहे हैं, यानी जो दावा दायर किया हुआ है, हर पैरे का जो सीरियल नंबर होगा, मतलब पैरा नंबर 1 का आप यहां 1 करके आगे जवाब देना है, नंबर 2 का यहां जवाब देना है, 3 का जवाब देना है. एक बात कि जो पैरा आप डिनाई नहीं करेंगे, विच विल बी अमाउंट इनकंसिडरेट टू बी डिनाइड टू बी एडमिटेड, यानी जो पैरा आप डिनाई नहीं करेंगे तो वो आपके खिलाफ पढ़ा जाएगा, अदालत उसको आपके खिलाफ तसव्वुर करेगी, आपके खिलाफ कंसिडर करेगी, आपके खिलाफ फैसला आ सकता है.
इसलिए जो पैरा भी फ्रैक्चर पैरा जो जिस तरीके से उनके मैंने फ्रैक्चर पैरा दावे के द्वारा आपको थोड़ी देर पहले बताए थे उनको जब आप रिप्लाई करेंगे तो हर एक पैरे को आपने डिनाई करना और डिनाई सिर्फ मैं डिनाई नहीं करना बल्कि आपने जवाब देना है कि अगर ये बात नहीं है तो फिर क्या बात है। तो वो अगर ऑर्डर नंबर 8 रूल 3 और 4 ये इससे रिलेटेड है डिनाई से रिलेटेड मैं यहाँ साइड पर लिखता हूँ ऑर्डर 8 रूल 3 और 4 ये डिनाइल का जो लॉ है इसके अंदर मेंशन है कि आपने डिनाइल किस तरीके से करना है मैं डिनाइल नहीं बल्कि डिनाइल एंड पैरा असम्पशन आपने उसको करना है। तो ये आपका पैरा वाइज 1, 2, 3, 4, 5 जितने भी पैरे हैं वो आपने मेंशन कर देने हैं। उसके बाद जो दावे दावे के हर पैरे का उसका जहाँ नंबर 1 है आपने इधर भी नंबर 1 लिखना नंबर 2 नंबर 3 नंबर 4 नंबर 5 ठीक है जी। इस तरीके से आपने इनको लेकर चलना है सीरियल नंबर आपने तरतीब जो है वो उसमें खराब नहीं करनी है तो क्या आपको पता चलेगा कि जो दावे के अंदर नंबर है आप इसके अंदर किसमें जब अपना जवाब जो दाखिल कर रहे हैं। उसके बाद आपने इसको कंक्लूड कर देता हूँ मेरे ख्याल में हमारा टाइम जो इसमें करीब है तो थोड़ी सी जवाब चीजें की आपने तवज्जो रखनी है ये आपने कर दिया। उसके बाद फ्रैक्चर पैराज के बाद दावे के फ्रैक्चर पैराज के बाद लीगल पैराज समझ जाते हैं। लीगल पैराज जैसे मैं पहले आपको एलिब्रेट कर चुका हूँ प्लान के अंदर जब आपको प्लान समझा रहा था कि वो है टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन कॉल ऑफ एक्शन और आपने लिखना है उसमें पेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन तो उसमें जो कॉल ऑफ एक्शन वाला है उसको तो डेफिनेटली आप डिनाई करेंगे। अगर आप उसको एक्सेप्ट करेंगे तो ऑफकोर्स तो आप ये समझते हैं कि उसको जवाब में जाकर रहे हैं कोर्ट को कि उसका दावा ठीक है। तो कॉल ऑफ एक्शन वाले को तो डेफिनेटली आप डिनाई करेंगे आप लिखेंगे कि इसको कॉल ऑफ एक्शन हासिल नहीं है। अगर आप ये नहीं लिखेंगे तो इट मीन्स कि यू आर एडमिटिंग द क्लेम ऑफ प्लेंटिफ तो इसलिए उसको डिनाई किया आपने लीगल पैराज को वो जो 1, 2, 3 होंगे। उसके बाद आपने फिर टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का मामला जो है वो अगर डिनाइबल हो तो आपने करना है अगर नहीं हो तो फिर आपने नहीं करना है उससे कोई फर्क इसलिए नहीं पड़ता कि वो एक लीगल मैटर है। अगर मिसाल के तौर पर जो है वो प्रॉपर्टी पेंडिंग में सिचुएट करती है और उसने दावा भी पेंडिंग में दायर किया जाए तो आपको ये लीगल ऑब्जेक्शन बनता नहीं है क्योंकि ये सस्टेनेबल नहीं होगा ये ओवर हो जाएगा आपका ये ऑब्जेक्शन। उसके बाद जो टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन के हवाले से अगर उसने अल्टरनेट वेरिएट किया हुआ है तो आप ऑब्जेक्शन जरूर ले लें और अगर नहीं किया हुआ तो आपने उस पर भी नहीं छेड़ना है। इसी तरीके से उसका जवाब लीगल लिख देना वर्ड लीगल। उसके बाद आपकी फिर प्रेयर ग्राम हो जाएगी। इसके बाद पहला बार जुदाई 1, 2, 3, 4 करने के बाद प्रेयर ग्राम आपकी आ गई। इसमें आप सिंपल इतनी बात मांगते हैं कि दावा जो है उसका डिसमिस किया जाए। इजाफी बात आप ये मांग लेते हैं कि जिसने दावा गलत किया झूठा बेबुनियाद था मन गलत था मुझे सजा अजीब जारी किया इसलिए इसको विद कॉस्ट किया जाए। उसके बाद सिग्नेचर हो जाएगा डिफेंडेंट के थ्रू कौंसल हो जाएगा। उसके बाद वेरिफिकेशन जो मैंने पहले आपको बताया वही चीज़ होगी तो उसको कंक्लूड कर देना। थैंक यू वेरी मच।